तो भाई ये है अपना स्लीपिंग बैग और टेंट। यहाँ पे मैं सोया हुआ था और काफ़ी ज़्यादा ठंड है भाई यहाँ पे। ये स्लीपिंग बैग और मैट मैंने यूज़ किया रात को सोने के लिए। बहुत ठंड है यहाँ पे। और उस तरफ को मामा जी सोए हुए थे। ये सारे कपड़े हैं भेड़ पालकों के यहाँ पे, और एक डॉगी भी यहाँ पे इनका घूम रहा है। ऐसा ऐसा कुछ व्यू है यहाँ पे सुबह सुबह। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है भाई आपका महाराज की एक और नए व्लॉग में। आज की एक और नई वीडियो में भाई सुबह सुबह का टाइम है और पिछली रात भाई हमारी यहाँ पे बीती, हमने यहाँ पे बिताई है। मैं भाई भी सरचू से बिल्कुल ठीक सामने वाली जगह पे हूँ और जैसे आप पिछले ब्लॉग देख रहे होंगे तो आपको पता ही है कि क्या सब चला हुआ है अभी। बाकी भाई यहाँ पे ना मतलब जैसे रात को मैं सोया, इतनी अच्छी नींद आती है यहाँ पे कि पूछो ही मत। मैंने रात को सोचा कि सुबह जल्दी उठूंगा और थोड़ा जल्दी मतलब ब्लॉग स्टार्ट करूँगा, बट वैसा हो नहीं पाया क्योंकि भाई सुबह सुबह नींद खुली नहीं, मैं जाग नहीं पाया, उठा नहीं। मैं जब उठा तो देखा छोटू भाई मतलब सारा काम धाम करके फ्री हो गए हुए थे और मंज भी अपने काम पे लग गए हुए थे। अभी मंज भाई थोड़ा सामने एक नीचे को ना जो नदी जैसी है उस तरफ नेचुरल वाटर का सोर्स है, वहाँ से पानी लेने के लिए गए हुए हैं। बाकी यहाँ पे दाल दूल उबालने का काम चला हुआ है। अपना भाई लास्ट वाला दिन है यहाँ पे। दिन तो नहीं मतलब अभी 10-11 बजे तक हूँ मैं यहाँ पे। उसके बाद फिर मैं यहाँ से निकल जाऊँगा, यहाँ से जाऊँगा मैं सच्चू से कुछ लिफ्ट देखूँगा। ट्रक ट्रुक लेना पड़ेगा, ट्रुक पे जाना पड़ेगा भाई, कुछ गाड़ी गुड़ी कुछ मिल जाए, मतलब वैसे वैसे जाना पड़ेगा यहाँ से। ट्रक मिल जाए, कुछ मिल जाए भाई तो मतलब गाड़ी कोई भी लिफ्ट मिलेगी उस पर हम चले जाएंगे फिर यहाँ से कुल्लू वाली तरफ के लिए। बुरे हाल हुए मरने से बच्चे। 9 और 10 जुलाई को। तो भाई 9 और 10 जुलाई को जब कुल्लू मनाली में ना बहुत ज़्यादा बाढ़ आई थी, उस टाइम पे पहाड़ों पे बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ा था और भेड़ पालक बर्फ़ में फंस गए थे। तो ये वीडियो कुछ दिखाते हैं आपको, फिर आगे की बात बर्फीले करते हैं। तूफान में फंस गए हम लोग, चारों तरफ बर्फ ही बर्फ। 3 दिन तक भेड़ पालक भाई इस बर्फीले तूफान में फंसे रहे थे यहाँ पर। भारी बर्फबारी और बर्फीले तूफान में फंसे हुए हम 3 दिनों से। परसेऊ से आगे जिंगजिंग बार नाम की जगह है जहाँ हमारी भेड़ बकरियाँ हैं और बहुत बुरे हाल 3 दिन हो गए। बर्फबारी हो रही है बड़े जोरों से और हमारी भेड़ें बेचारियाँ ठंड से मर रही है। एक इधर मरी है सामने, एक यहाँ परे मर गई है बकरी, और न जाने कितनी मर जाएगी, कितनी और किधर किधर मर गई। बुरे हाल है यहाँ और खुद भी भूखे मर रहे हैं। हमारा जो भी था खाना खर्चा, जो भी कपड़ा लत्ता सारा भीग गया। ना सोने को ना बैठने को कोई कुछ नहीं है, कोई प्रावधान नहीं। बहुत बुरे हाल हुए। जिंगजिंग बार के पास थे। जिंगजिंग बार के पास थे। हाँ। जब बर्फ इतनी ज़्यादा लगी तो मुश्किल हो गया। अच्छा। सारा सामान वगैरह भीग गया, हमारा खाने पीने का जो भी था, ये सारा सामान। ओढ़ने के पूरे मतलब हमारे कम्बल वगैरह जो भी था, हाँ हाँ। बुरे हाल हुए। तो सारा भीग गया तो हम भागे पीछे को, वहाँ से आप पीछे हट गए। भेड़ बकरियां पीछे को ले गए अपनी। हाँ पीछे रोकी एक जगह जहाँ वो आर्मी का कैंप है, हाँ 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 मेहंदी नगर बोलते हैं वहाँ। हाँ हाँ हाँ। तो वहाँ एक नेपालियों का ढाबा था, उसमें रात को सोए। अच्छा। भेड़ बकरियां ऐसे ही छोड़ी जंगल में। हाँ हाँ हाँ। तो लगातार 3 दिन, 3 दिन रहा वहाँ पे है ना। 3 रातें रहे लगातार वहीं। सुबह आना, माल रोकना, खाने को तो था नहीं भेड़ों को कुछ भी। हाँ हाँ कोई मर गई बेचारी ठंड से, हाँ हाँ। बकरियां कितनी मर मर गई। गई और कितनी छूट गई आपकी जब आप वापस वहाँ से चले फिर। वो छूट गई, डंखार में घुस गई। ऊपर 9-10 नग वहाँ रह गए डंखार में, हाँ हाँ। 9-10 मर गए। अच्छा। और बुरे हाल कुछ हुए। ऐसे बर्फ बुर्फ से मर गई थी है ना। बर्फ से मर गई, ठंड से, भूख मतलब से। 25-30 के आसपास बता रहे थे आप, जो टोटल मतलब हाँ कोई मर टोटल गई इतने। जो आपने कवर की। तो लंगड़ी हो गई कोई, फिर इधर उधर छूट गई कोई, 25-30 नग टोटल हाँ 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 लॉस हो गई। हाँ। अभी। कुछ भी नहीं उनका मिला। हाँ।
अभी तो अपनी जिंदगी का खतरा हो गया हाँ था। ये बनाओ कि मतलब स्पीति वाली साइड तो हमें बहुत नुकसान हुआ लोगों का। हाँ बाद में पता चला उनको कि तो बड़ा भेड़ नुकसान पालकों को हुआ ना लोगों का। हेलीकॉप्टर के साथ मतलब खाना ड्रॉप किया था, छोड़ा था उस तरफ। हाँ हाँ हाँ। हाँ वो अभी पूरे रोड राड बंद हो गए थे, बुरा हाल हो गया था। हाँ हाँ पूरे फंसे थे। हाँ हाँ। अभी अब आप मनाली वाली तरफ जा रहे हैं यहाँ से ना? अब जाएंगे धीरे धीरे, अभी कोई 15 दिन लगेंगे हमारे को मनाली पहुंचने। अच्छा, मनाली पहुंचते पहुंचते कम से कम 15 दिन लगेंगे। लग जाएंगे 15 दिन। अब ये बड़ा सारा एरिया बर्फ बाड़ा है, अब खतरे वाला है कि यहाँ पे बर्फ पड़ अब सकती तो है? खतरे वाला यहाँ नहीं बचे, अब 3 डेरे तो हम यहाँ आ गए इस ग्राउंड में। हाँ इस ग्राउंड में 3 डेरे ना। एक हम यहाँ, एक आगे, एक वो पीछे जैसे है। अच्छा तो 3 ही डेरे पीछे जैसे बच्चे हैं। अच्छा वो अच्छा। भी निकलने वाले हैं अब। आ जाएंगे अब वो भी। कोई नहीं आ रहेगा भेड़ बकरी वाला। हाँ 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 सब निकल जाएंगे। हाँ हाँ कुछ दिनों के बाद ये ले वाला रोड भी बंद कर दिया जाता है ना, हाँ हाँ हाँ। क्योंकि खतरा होता है 15 सितंबर या 20-25 ऐसा कुछ लास्ट होता है इसका ना। हाँ, फिर सब कुछ ट्रक टुक सब बंद हो जाएंगे। बंद हो जाते हैं। सामने पे भाई लेह वाला रोड, वहाँ पे ना आगे लेह के लिए रोड जा रहा है। तो ऐसा जैसा माहौल है भाई यहाँ पे। और भाई 9-10 जुलाई को भारी बर्फबारी बरसात जो हुई थी भाई, तो उसमें तो लोगों की ज़िंदगी ना मतलब ऐसे शुक्र मनाओ कि ज़िंदगी बच गई है। और उसके बाद ना उस दिन मामा जी को लगा कि 3 दिन ना छोटू भाई और मामा जी ने लगातार मतलब मौत को ऐसे आमने सामने देखा है। अब मामा जी ने डिसाइड किया कि भाई भेड़ बकरी का जो हमारा काम धाम था उसको बंद करेंगे, कुछ और बिजनेस देखेंगे। भाई कितने साल होगी लगातार आपको ये काम करते? कम से कम 22-23 साल हो गए। 22-23 साल होगी। 22-23 साल हो गए। भाई सोचो जो बंदा 22-23 साल तक इन पहाड़ों में आता जाता रहा होगा, हज़ारों किलोमीटर का सफ़र किया होगा, सच्चे बंदे भाई इस काम को छोड़ते हुए अब कब तक बंदे मतलब ऐसे खींचते रहेंगे गाड़ी को। और वैसे कम कम साधनों में बिल्कुल लिमिटेड सा। यहाँ पे तो पानी बड़ा दूर मिल रहा है इनको पानी के लिए, वो सामने पे जाना पड़ रहा था, ऐसे 1.5-2 घंटे लग जाते हैं। मांझी गए हैं देखो कब के, अभी नहीं आए हैं। सामने पे दिख भी नहीं रहे हैं, बकरियाँ दिख रही है सामने पे, बाकी मांझी नहीं दिख रहे हैं अभी आते हुए कहीं पे भी। इस तरफ को भी है पानी पीछे, वो भी शायद से 2.5-3 किलोमीटर है, वो भी काफी दूर है। काफ़ी दूर है। बट पानी इतना ठंडा है कि पूछो मत। यहाँ पे जलाने के लिए भाई लकड़ी नहीं मिलती है। देखो ये जो भेड़ बकरियों की पोटी होती है उससे मतलब ये रोटी बनाते हैं, ये वाली जो है ये वाली उससे। और जो मतलब ऐसे ये तांगू तूंगू कहते हैं इनको, ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं उनसे रोटी बनाते हैं, ये अपने लिए खाना बनाते हैं। देखो वहाँ पे दाल रखी है बनाने के लिए। जो रेगुलर वीडियो देखते हैं भाई उनको तो सब पता ही है, क्योंकि मैंने काफ़ी मतलब दिखा दिया लोगों को ऐसा। बट जो लोग नए नए जुड़ते हैं ना उनके लिए बता देते हैं ये। और हैं ये नोमैटिक भेड़ पालक हैं, पूरी साल भर घूमते रहते हैं इधर उधर। अब कुछ लोग कहते हैं भाई कि चार्जिंग कैसे करते हैं फ़ोन को ऐसा वैसा, तो पहले कुकर को चुप करवा देते हैं। तो इन्होंने भाई ऐसे 3-4 पावर बैंक रखे होते हैं, जैसे ये 20,000 mAh का है। तो इसको इससे ये चार्जिंग करते हैं बीच बीच में। घर जैसे फ़ोन करना, हर जगह इनको नेटवर्क मिलता नहीं है, इस एरिया में तो है थोड़ा नेटवर्क, बीच बीच में आता है चला जाता है। तब फिर थोड़ी थोड़ी चार्जिंग करते हैं, जैसे फ़ोन करना होता है तो ऑन कर लेते हैं फ़ोन, नहीं तो बंद रखते हैं। फिर ऐसे ही चलती है इनकी ज़िंदगी। तो ऐसा जैसा माहौल है भाई। बाकी हमने अपना बैग बुक सब पैक कर लिया हुआ है वहाँ पे, बस अब मुँह धोएंगे, ज़्यादा कुछ नहीं और चलेंगे यहाँ से। तो भाई इस वाली जगह पे हमने रात बिताई अपनी, बहुत मस्त वाली नींद आती है भाई यहाँ पे ना। और यहाँ पे भाई यहाँ पे मैं सोया हुआ था, मामा जी उस वाली तरफ को सोए थे, और पिछले ब्लॉग में आपने देखा होगा मामा जी उस तरफ को सोए थे, और छोटे भाई वहाँ ऊपर जैसे सोए हुए थे। बाकी भाई ये इनका पूरा सामान, बोरी बिस्तर बर्तन वगैरह सब यहाँ पे, और छोटे छोटे बकरी के बच्चे भी हैं यहाँ पे। अभी आज की रात भाई यहाँ पे बिताएंगे लोग ना, और आज फिर अगले कल फिर यहाँ से ये आगे वाली तरफ को निकल जाएंगे। और अभी सारी भेड़ बकरियाँ वहाँ सामने पे ग्राउंड में घास चरने के लिए गई हुई हैं। और ऐसा ऐसा कुछ व्यू है भाई अभी सुबह सुबह के टाइम पे। वहाँ पे सामने से धूप आ रही है, तो वो वाला एरिया तो पूरा साइड सा छाया में ये पूरा दिख नहीं रहा है अच्छे से, बट व्यू बहुत अच्छा है भाई यहाँ का भी सुबह सुबह के टाइम पे। इतनी मस्त वाली धूप आ रही है ना सुबह सुबह। कैसे मांझी जी देखो भाई मांझी पानी लेके आया, कैसे लटकाई हुई कैन। हेल्प करनी पड़ेगी है ना? हाँ खुद ही कर देंगे। देखो भाई कैसे रस्सी बांधी हुई है, ये पीछे पानी की कैन लटकी हुई है। दम तो नहीं होगी कैन की? पकड़ो। हाँ ये कैसे लैंडिंग, सॉफ्ट लैंडिंग हुई की? ठीक हुई। हाँ तो आगे से ऐसे लाया करना पानी।
सुनो, भीग गए यार मान जी आप। अरे जैकेट भीगी मान जी की। जैकेट उतार दो, उसको सूखने के लिए रख दो साहब, अभी नहीं इतनी ठंड। और मान जी बस बढ़िया। सुनो, मान जी की बात सुनो इस तरफ मेरी। अब ना काफी सारे लोग वीडियो देखते हैं ना, तो बोलते हैं कि मान जी जब पैसे नहीं रहे जैसे पहले थे, जैसे पहले वो गप्पे होती थी, वो तो फर्क पड़ गया। क्या चक्कर हुआ वो जी में? वही तो नशा पता हमने छोड़ दिया ना। हाँ भाई, भाई एक्चुअली में ना जब आप, भाई एक्चुअली में कब से लोग बोलते हैं मान जी की, बोला रहा मान जी अच्छे से बात नहीं करता ऐसा वैसा, और कुछ तो मुझे बोलते हैं, बोला तू क्यों जाता रहता है, बोला ऐसे फालतू में, बोला तुझे ये, बोला घास भी नहीं डालते। तो एक्चुअली मैं तुझे बता, एक्चुअली मैं आपको बता दूं भाई, मान जी का क्या सीन है ना, मान जी जब ऐसी वो गप्पे होती थी ना मान जी की, तो वो होती थी मान जी ना, थोड़ा एक बूटी होती है हमारे यहाँ पे, उस बूटी को मतलब उसके सेवन के बाद ना ऐसे हो जाता है, मैं ब्रश करने लगा हूँ अभी, थोड़ी गप्पें लगती थी। अब मान जी ना वो छोड़ दियो, सिर्फ स्मोकिंग कर रहे हैं मान जी। स्मोकिंग के लिए मैं मना करता हूँ मान जी, मत करो मत करो स्मोकिंग, गप्पे गुप्पे तो चलती रहती है, उनका क्या है। अब गप्पों के लिए कुछ लोग में बोलते हैं कि भाई तू दारू लेके जा, इनको बोतल लेके जा, शराब लेके जा, मतलब है ना पार्टी करवाओ, ये करवाओ वो करवाओ। यार मतलब मैं शराब चलो इनको पिला दूँ अपने ब्लॉग के लिए, या अपनी मतलब अपने फायदे के लिए, कि भाई यहाँ शराब पी के इन बंदों का वो करना, तो वो थोड़ी ना है। वो तो पहले कभी हमने पिलाया तो वो एक तरह से पार्टी थी या कुछ ऐसा था, मतलब ओकेजन था किसी चीज़ का, तब हमने पिलाई थी। ऐसे भाई ऐसे नहीं कि बोला हाँ इनको मतलब दारू ले आओ या कुछ और भांग चर्स खिला पिला दो, तो ऐसा नहीं है अपना सीन पानी। बाकी भाई भेड़ पालकों वाले ब्लॉग ना शायद से अब लास्ट वाले ब्लॉग होंगे। अब थोड़ा सा भाई सर्वाइव करना मुश्किल हो रहा है इनके साथ, क्योंकि बड़ी टफ लाइफ है यार, और एलर्जी की वजह से यहाँ पे डस्ट होती है तो मुझे ज़्यादा दिक्कत हो जाती है इस वजह से। बाकी देखते हैं मैं आगे क्या क्या होता है, जो भी होगा देखा जाएगा। ब्लॉग तो हम करेंगे करेंगे, लास्ट तक करेंगे, अपनी ज़िंदगी के अंत तक करेंगे भाई, उस छोर तक करेंगे, लास्ट तक मतलब छोड़ेंगे नहीं, चाहे कुछ भी दिखाएंगे कुछ भी करेंगे पर करेंगे। तो ब्रश कर लेते हैं, फिर मिलते हैं आपको। फोटो लेते कल आज लेने तो भाई मान जी लग पड़े यहाँ पे प्याज काटने। क्या बनेगा मान जी आज? प्याज दाब चावल दाब, चावल हाँ दाल। हाँ, कुछ मटन वटन बनाओ रहा मान जी, क्या फायदा आपका मेहमान। रुक जा तो शाम को फिर। मान जी तो फिर क्या चलें आज अपने घर की ओर चलते हैं। वो रुक जा तो रेड़ी बना देंगे शाम को। हाँ मैं नहीं खाता, मेरे को नहीं पसंद रेड़ी दराड़ी यार। तो मच्छी है नीचे दरिया में, मछली आएंगे पकड़ के। मछली पकड़नी दरिया में, दरिया का मतलब है भाई समुंदर नदी, ये समुंदर दरिया नहीं है, ये खड्डी है, खोल खोलता है खोल लग रही बोलने आ रहा मान जी तुझसे भाई, ये मैं कहा दरिया बनाई थी खोड़ा तुझसे, तब से दरिया रेट जाएंगे तो क्या बोल के तुझसे। बाकी भाई मामा जी यहाँ पे हथियार तेज करने लगे हुए हैं। कार्रवाई करनी इसकी वजह से जरूरत नहीं पड़ती ना इनको दराट की, यहाँ पे ऐसे कोई बकरी बुकरी मतलब एक्सीडेंट हो जाए कुछ, तब फिर काटना पड़ता है, तब होता है ये। बाकी तो नहीं इतना यूज़ होता है इसका, हड्डी टुंडी मुंडी काटने के लिए होता है ये। बाकी मनाली में लकड़ियाँ काटने के लिए यूज़ होता है फिर ये। जो बोले भाई शाबाश बच्चा रखी करा ये गिरी तो मुंडे तो वहाँ ठीक बोलना।